बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू कुक विद मरियम। आज मैं अपने किचन के अंदर आपके लिए एक बहुत अच्छी रेमेडी लेकर आई हूँ। कल रात को मेरी बेटी की तबीयत बहुत ख़राब थी, खांसी बहुत ज़्यादा आ रही थी, इतनी खांसी आ रही थी कि उससे सोया नहीं जा रहा था। तो मैंने एक रेमेडी उसके साथ की थी, तो उससे उसको बहुत फ़र्क पड़ा, वो सुकून से सोई और उसकी खांसी में भी कमी आई है। फिर आज के दिन मैं आपके साथ रेमेडी शेयर करती हूँ। आजकल बहुत ज़्यादा खांसी, नज़ला, ज़ुकाम फैला हुआ है। आप इसको ट्राई करिएगा, इसका कोई नुकसान नहीं है। आप इसको बिला झिझक ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। शुगर के पेशेंट्स अवॉइड करें, पर यह है कि नॉर्मल बच्चे इसको यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, रात में मैंने बनाई थी, अपनी बेटी को दी थी, ये गोलियां बनाई थी और ये मैंने अपनी बेटी को दी थी और वाकई शुक्र है उसको फ़र्क पड़ गया। एक सिंपल सा बाउल ले लिया है, इसके अंदर मैं डालूँगी ब्राउन शुगर पिसा हुआ, इसको शक्कर भी कहते हैं। और इसमें हम डालेंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी। बस ये दो चीज़ें हम ऐड करेंगे और इसकी बॉल्स कैसे बनानी है वो मैं आपको बता देती हूँ। पहले हम इसको एक सिंपल स्पून के साथ इसको मिक्स करेंगे अच्छे से, ऐसे प्रेस कर करके। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए, इसके अंदर हम डालेंगे फ्यू ड्रॉप्स ऑफ वाटर। पहले आप 1-2 ड्रॉप्स डाल के देख लें कि वो मिक्स हो गया, क्योंकि ज़्यादा पानी डालेंगे तो वो बॉल्स सही नहीं बनेंगी। तो आपने बस इस तरह से प्रेस करते करते, क्योंकि जब आप ऐसे प्रेस करेंगे तो वो खुद ब खुद हार्ड भी होगा। ऐसे एक दो और डाल लेती हूँ। ये देखिए, आप ये बॉल्स की शक्ल में आ रही है। मैं हाथों में ग्लव्स पहन लेती हूँ और ये देखें, ये यहाँ से आपने छोटी सी लेनी है। और इस तरह से, ये देखें, इस तरह से आपने बॉल रेडी कर लेनी है। और ये आपने किस तरीके से देनी है, आपने कोई बड़ा है तो आप उसको बोलें कि इसको चूस लें, बच्चे हैं तो उनको बोल लें वो चूस लें। इस गोलियों को चूसते जाएंगे तो फ़र्क पड़ता जाएगा। तो ये आज छोटी सी रेमेडी मैंने आपके साथ शेयर की है। बड़े आराम से ये बॉल्स रेडी हो जाती हैं और ये बाहर पड़ी पड़ी भी थोड़ी सी सख्त भी हो जाती हैं। ये देखें, ये बॉल्स रेडी हो गई हैं। आप इसको दिन में 2 से 3 दफ़ा ले सकते हैं, ये कोई नुकसानदेह नहीं है। बस शुगर वाले पेशेंट इसको नहीं ले सकते, क्योंकि इसमें शुगर है, वो अपनी शुगर के हिसाब से ले सकते हैं, ठीक है। तो ये आप ट्राई करिएगा। और ये जो है ना, वो बच्चे आराम से चूस भी लेते हैं टॉफ़ी समझ के। क्यों? क्योंकि इसके अंदर शुगर है, तो वो मीठी मीठी लगती हैं, तो बच्चे चूस भी लेते हैं। और ये आप दिन में 2 से 3 दफ़ा ले सकते हैं। मैं इस तरह की रेमेडीज़, रेसिपीज़, बहुत सारी रेसिपीज़ कुकिंग की, बेकिंग की, सब अपलोड करती रहती हूँ। आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही दिया हुआ बेल आइकॉन का बटन लाजमी दबाएं। ये बिल्कुल फ्री है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।